जानवरों के कुछ ऐसे कारनामे है जिसे देखने के बाद आप लोग भी हंसी से लोटपोट हो जाओगे। और लास्ट वाला तो बहुत अमेजिंग है। नंबर 4, तो यहाँ पर ये दीदी ऊँट के साथ सेल्फी ले रही होती है, लेकिन लगता है ऊँट को ये बात पसंद नहीं है। नंबर 3, यहाँ पर ये लड़का इस हाथी को थोड़ा सा खाना देना चाहता है और लगता है हाथी को ये बात पसंद नहीं है। नंबर 2, यहाँ पर ये शेर इन दो बच्चों को देखने के बाद इन पर हमला करना चाहता है, लेकिन यहाँ पे एक शीशे की दीवार होती है जिसकी वजह से ये बच्चे बच जाते हैं और शेर नंबर 1 को जाने से पहले अगर आप लोग गधे नहीं हो इंसान हो तो वीडियो को लाइक करके बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। नंबर 1, यहाँ पर लगता है ये गोरिल्ला इस लड़के से बिल्कुल भी खुश नहीं है और इसको लगी है कैसी लगी?